राउरकेला रेलवे स्टेशन में आज तेज बारिश के कारण एक बड़ा हादसा हो गया। रेलवे स्टेशन के पहले प्रवेश द्वार के परिसर में यात्रियों की सुविधा के लिए लगाया गया एक अस्थायी टेंट तेज बारिश के दौरान गिर पड़ा, जिससे कुछ यात्री घायल हो गए। घायल 2 से 3 यात्रियों को इलाज के लिए सरकारी अस्पताल भेजा जा रहा है। शहर में तेज बारिश शुरू होते ही रेलवे स्टेशन के पहले प्रवेश द्वार पर यह घटना देखने को मिली। वहीं रेलवे स्टेशन के दूसरे प्रवेश द्वार पर भी भारी बारिश के कारण पानी जमा हो गया। जलजमाव इतना ज्यादा था कि वहां खड़ी बाइक और ऑटो आधे तक पानी में डूबे हुए नजर आए।